आज है पापा का बर्थडे और बच्चे कह रहे हैं कि बारिश में खेलने जाना है। देखो ना, इतने दिन से बारिश नहीं थी और आज आ भी गई। तो चलो पहले बारिश का मज़ा लेते हैं, फिर केक का। ये हम नीचे आ गए अभी। ऋतुजा देखो ऋग्वेद को ना पूरे ढकेल रही है, खुद तो नहीं जा रही है। अभी ऋग्वेद ने भी यही किया। टीट फॉर टैट। आप भीगते हो क्या कभी ऐसे बारिश में? वैसे ना पुराने लोग कहते थे कि पहले बारिश में भीगना अच्छा होता है। पता नहीं क्यों, मतलब मुझे तो पता नहीं क्यों कहते थे, लेकिन वैसे कहते तो ज़रूर थे। हाँ, शायद मज़ा भी आता होगा। कितनी गर्मी हो रही थी ना इस साल। हमारे यहाँ तो अब बारिश शुरू हुई है। कितने दिन से तो बारिश ही नहीं थी, लेकिन अब तो हम मज़े ही मज़े करेंगे। वाह, देखो ना कितना अच्छा लग रहा है। ऐसा लग रहा है कि बस मैं भी जाऊँ भीगने के लिए, लेकिन ना बाबा, मुझे तो डर लगता है। मेरे पापा मम्मी पापा ना ऐसे छोड़ते नहीं थे बारिश में, लेकिन मैं अपने बच्चों को छोड़ देती हूँ। जाओ खेल के आओ, अभी तो मज़ा है, बाद में कौन जाता है खेलने के लिए, है ना। ये देखो, ये बारिश में ऐसा घूम रहा है ना जैसे उसे इतना अच्छा लग रहा है घूमने के लिए। उसके पीछे ऋतुजा, दोनों का अपना चल रहा है, इधर से उधर, उधर से इधर, बस और कुछ नहीं। अरे बाप रे, देखो कितने दूर चले गए वो लोग। अरे इधर आओ, ज़्यादा मत दूर जाओ, वैसे भी बिजली बहुत ज़ोर से चमक रही है। रुक जा, सुनो तो। ओफो, ये बच्चे ना सुनते भी नहीं हैं। अभी हम गार्डन में जाएंगे। ये देखो, यहाँ पे आ गए हम, और ये बच्चे देखो किस तरह से खेल रहे हैं। ये बड़े बच्चे हैं, इनका तो कुछ खेल अलग ही चल रहा है। पूरे मिट्टी में लोट पोट हो रहे हैं। माय गॉड, देखो किस तरह चल रहा है इनका। बाप रे, पूरा एक तो इन्होंने नदी जैसी हो गई है। अरे उधर देखो, उधर देखो, चलो चलो दिखाती हूँ। यस, ये देखो। ओफो, ये छाते का बीच बीच में क्यों आ रहा है? वाह, इस तरह का कभी खेला है आपने? यहाँ से चढ़ रहे हैं, वहाँ से उतर रहे, जैसे कि वाटर पार्क में। ये तो नेचुरल वाटर पार्क हो गया हमारे इधर। है ना। वाह, क्या बढ़िया लग रहा है। अरे चलो जल्दी, क्या देख रहे हो पीछे, चलो चलो। यस, गया। मैं ना थोड़ा आगे से निकालती हूँ। ये देखो, इधर तब तक तो लड़कों ने एक दूसरे को हमला कर दिया है पूरा। बड़े बच्चे भी ना क्या खेल खेलेंगे ना, पता ही नहीं चल रहा है उन्होंने पूरी दलदल ऊपर ले ली है, मिट्टी। और वो एक दूसरे के ऊपर हमला कर रहे हैं। ये मैंने मारा, ये मैंने मारा, बस यही चल रहा है सबका। अरे हाँ, मैंने कहा था ना कि उधर के बाजू देखेंगे। ये देखो, मैं आ गई यहाँ पे। अभी ये देखो, ए बच्चों चलो। ये यार, इसका भी देखो, ये घूमते घूमते पूरे पानी में घूम रहा है। और ये बच्चे तो क्या पूछे, मतलब इनका तो वाटर पार्क का ही मज़ा ले रही है, और वो भी पूरी तरह फ्री फ्री फ्री। और वो भी नेचुरल, है ना। वैसे मिट्टी भी अच्छी होती है, इसमें भी ना बहुत सारे अच्छे पोषक तत्व रहते हैं, पता नहीं मुझे, लेकिन चलो चलता है। एक दिन अच्छे से जाके नहाएंगे घर में। और ऋग्वेद और ऋतुजा दोनों भी बहुत भीग गए। अभी घर जाएंगे। आज पता है पापा का ना बर्थडे है, हमें केक भी लेने के लिए जाना है, लेकिन ये बच्चे तैयार ही नहीं हो रहे जाने के लिए। तो अभी उन्हें अच्छे से नहलाऊंगी, फिर अच्छे अच्छे कपड़े पहनाऊंगी, फिर उसके बाद हम जाएंगे पापा को। अभी इतने बारिश में किस तरह जाएंगे पता नहीं, लेकिन अभी हम निकलते हैं। ओके, अभी गाड़ी में मिलेंगे। यस। ऋतुजा, अभी बताओ हम कहाँ निकल पड़े हैं, किसके? क्या ला रहे हो? केक। किसके लिए? पापा। क्यों? बर्थडे। क्या है? बर्थडे है। किसका? पापा। अच्छा, आपके पापा का बर्थडे है? हाँ। कौन सा केक लाओगे?
अच्छा, इसीलिए इतने अच्छे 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 कपड़े पहने हुए हैं। दिखाओ तो दिखाओ तो। आहा। अ, अ, अरे बाप रे, ऋतुजा ने तो मेकअप भी किया है अच्छा सा। है ना? अच्छा, चलो फिर ले आएंगे। बर्थडे है पापा का, लेकिन सबसे ज़्यादा मज़े कौन कर रहा है ना, तो ऋग्वेद और ऋतुजा कर रहे हैं, क्योंकि पापा का तो केक का कुछ ये नहीं है कि ये लेना है, बस यही डिसाइड कर रहे हैं कि ये ले लो। अब पापा कह रहे ये ले लो ना, अच्छा है। ऋग्वेद नहीं, ये नहीं चाहिए, ये लेंगे। ऋतुजा का नहीं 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 पापा, ये नहीं लेंगे, ये वाला ले लेंगे। तो दोनों का डिसाइड ही नहीं हो रहा है कौन सा लेना है। जल्दी करो, फाइनल करो। अच्छा, तो फाइनली हमने डिसाइड कर लिया। ये पता है क्या कर रही है? पापा को ना टोपी पहना रही है, क्योंकि उनका बर्थडे है। चलो, ऋग्वेद की अब तैयारी शुरू हो रही है, वो केक लेके वहाँ रख देगा, ठीक है। उनका क्या है पता है, ये इतना एक्साइटेड क्यों हो रहे हैं? आपको लग रहा होगा कि वाह, ये इसलिए एक्साइटेड हो रहे हैं कि वो ऊपर का जो रहता है ना, केक के ऊपर का जो चॉकलेट का एक ऐसा स्क्वायर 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 रहता है, वो उन दोनों में डिसाइडेड है कि मैं खाऊंगा। और वो ऋतुजा के जस्ट बगल वाली जो ये है ना चेयर, उसके ऊपर देखो उन्होंने पहले से ही प्लेट ला के रखी है कि जैसे ही काटेंगे बस खा लेंगे। चलो पैर पड़ो पापा के। ये अरे पापा आशीर्वाद तो दो। चलो अभी केक केक काटेंगे यार, जिसका बेसब्री से इंतज़ार है। अभी डरती हूँ। देखिए, मैंने कहा था ना, जैसे ही केक की कटिंग हो गई बस इनको कुछ नहीं चाहिए, ऊपर वाला हिस्सा किसके हाथ में आएगा बस इसी पे लपट पड़े दोनों भी। बहुत बदमाश है ना। अभी ये अच्छे से नहीं खाएंगे, मतलब ऐसे ही खा, ये चल रहा है कि एक ऊपर वाला मेरा, एक ऊपर वाला तेरा, बीच में पापा को कुछ दिया नहीं है। जब मैंने उनको गुस्सा किया ना कि अरे पापा को भी दो, तभी उन्होंने पापा की तरफ दिखाया है। नहीं तो उन दोनों का ही चल रहा है कि बस मुझे ही खाना है। कितना भी केक दे दो इनको, इनको खाना ही रहता है, पता नहीं ऐसा क्यों होता है। आहा, देखो अभी क्या कर रहे हैं। अभी अच्छे से प्लेट में ले लिया है। हाँ, और उनकी आदत पता है, वो ऊपर वाली जो क्रीम रहती है ना, जो चॉकलेट चॉकलेट रहता है बहुत सारा, वही खाएंगे। और जो स्पॉन्जी जैसा रहता है ना, ब्रेड या पाव की तरह, तो वो नहीं खाएंगे। वो खाना ही नहीं होता उनको, खाली क्रीम क्रीम खानी होती है। देखो पूरे मुंह पे लगा लिया है इन्होंने। क्या आप भी ऐसे ही खाते हो? केक कैसा है? कैसा है केक ऋतुजा? वाह, हेलो, केक कैसा है? केक उनको यस अच्छा है ऋतुजा। अगली बार भी यही लाएंगे, है ना। टाइम ही नहीं है। ये देखो, मैंने कहा ना, वो तो ऊपर जाके बैठी है केक के। वैसे तो पापा ना अपना खुद का बर्थडे मनाते नहीं हैं, और मनाते भी हैं ना तो वहाँ हमारे यहाँ ना एक मतलब जिनकी आँखें नहीं हैं, ऐसे ना एक अंधशाला है, तो वहाँ पे हम जाते हैं। जब ऋग्वेद और ऋतुजा नहीं थे ना, तब तक तो हम ऐसे ही करते थे कि वहाँ पे जाएंगे और जो भी हमसे बन पड़ता है वो हम डोनेट कर देते थे। बहुत कम बार हम खुद के लिए कुछ, मतलब केक लाए हो या कुछ। ये देखो इसका मुंह कैसे बना हुआ है। पूरा जोकर बन गया है ये।
अच्छा हुआ मुंह पे नहीं लगाया है ना। ये देखो इसे, बाप रे। हाथ दिखाओ। हम हाँ एक्चुअली वैसे ही करते हैं हम लोग, उन्हें ही दे देते हैं और वो बच्चे भी खुश होते हैं। अगर आपको भी होता है तो कर लीजिएगा। ओके, बाय।